नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पोस्टवाल वेल्डिंग टेक्नोलॉजी में। आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए सिंगल फेस और टू फेस से चलने वाली वेल्डिंग मशीन है। 280 एम्पेयर की है। 10 नंबर और 12 नंबर रॉड इस पे आप चला सकते हैं और फैब्रिकेशन का इससे काम कर सकते हैं, गेट गिल वगैरह का काम कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन वेल्डिंग मशीन है। इसके साथ एक होल्डर केबल और अर्थिंग केबल इसके साथ हमने दी गई है और इसको आप खरीदने के लिए हमसे संपर्क कर सकते हैं। पोस्टवाल वेल्डिंग टेक्नोलॉजी, फरीदाबाद।